ये पिछे की लगता कि कंडे किसने बीजे है जिहड़े हुण एस वाई वाले आपां मुद्दे की गल कर लईए इहदे पिछे की लगता कि राजनीतिक लोग ने एस आई वाले तो बहुत छोटा मुद्दा है क्योंकि 100% जिहड़ा पानी है उहदे च 50% तो ज़्यादा तो राजस्थान जा रहा जी जिहड़ा 44% जा रहा जम्मू कश्मीर नूं जी ਜਿਹੜਾ 45% ਬਚਿਆ 23% ਪੰਜਾਬ ਦਾ 22% ਹਰਿਆਣਾ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਨੂੰ 22% ਵਿੱਚ 18% ਤਾਂ ਜਾ ਹੀ ਰਿਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਐਸ ਆਈ ਵੈਲ ਦਾ ਉਹਦਾ ਝਗੜਾ ਹੈ ਉਹ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਝਗੜਾ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 50% ਰਾਜਸਥਾਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਰੋਕਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਹਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇਸ ਕਦੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇੱਥੇ ਚਲਾਕੀ ਕੀਤੀ ਗਈ 1966 ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹਾਲਾਂਕਿ 76 ਤੱਕ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੇਰਾਫੇਰੀ ਹੋ ਗਈ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅਲੱਗ ਫੈਸਲਾ ਇਸ ਲਈ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤਾਂ ਧੋਖਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਟੁੱਟਿਆ 3 ਹਿੱਸਿਆਂ 'ਚ ਵੰਡਿਆ ਹਰਿਆਣਾ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਦਰਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਮਨਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ तो यह सीधी जी गल से इस कानून के मुताबिक ना हरियाणा साडे दरियावां ते कोई मंग कर सकता तो ना ही असी हरियाणा के दरियावां ते कुछ डिमांड कर सकते तो राजस्थान तो गल ही नहीं उन्होंने कोई हक ही नहीं आजादी तो पहले पैसे लेंदे होंदे हुंदे सी की लगता कि सर आने वाले समय के पानी के जिहड़े अधिकार ने पंजाब के पक्ष में आउणगे जिहड़ी भी सरकार आउंदी है ਉਹ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹੱਕ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੀ ਨਾ ਕੋਰਟ ਅੱਗੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਪਾਈ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਲੱਗ ਮੁੱਦਾ ਬਣਾਤਾ ਦੇਖੋ ਅਸਲੀ ਮੁੱਦਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵੱਲ ਚੱਲ ਜਾਵੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਝਗੜਾ ਸਾਰੇ ਝਗੜੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਲਓ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੇਰਾਫੇਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਮਗਰ ਇਹ ਝਗੜਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਯੂਟੀ ਬਣਾਇਆ ਇਹ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਪੁੱਛੋ ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਇਹਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੱਕ ਮਿਲਣਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਲੰਗੋਵਾਲ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਕਲੀਅਰਲੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਜੀ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦਾ ਵੀ ਹੱਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਦਿਓ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਹੈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤੀ ਜਿੱਥੇ ਭੇਜਦੇ ਰਹੇ ਜੀ ਉਸੇ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਹਨੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਕਰਤਾ ਹਾਂਜੀ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਦਰਬਾਰ ਸਿੰਘ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ 81 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਤੇ ਜੀ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਤੇ ਜੀ ਮਿਸਿਸ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਜਬਰਦਸਤੀ ਉੱਤੇ ਕਰਾਏ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਲੋਕ ਰਾਏ ਟੀਵੀ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਬਾਰੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਕੋਲੇ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਰਾਖੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਵਕੀਲ ਆਰ ਐਸ ਬੈਂਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋ ਥੱਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਥੱਕੇ ਸਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਅਧਿਕਾਰ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਰਾਈਟਸ ਸਾਡੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈਗੇ ਆ ਮਗਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰ ਤਾਂ ਮੇਨਲੀ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੈਚੁਰਲ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹੈ ਉਹ ਜੇ ਸਟੇਟ ਉਹਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਲੈ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਸ 'ਤੇ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਖਣਿਜ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੋਲਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸੋਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਧਾਤੂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਿਰਫ ਪਾਣੀ ਉਹਦੇ ਦਰਿਆ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਪਾਣੀ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਜਿਹੜੇ 3 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੰਜਾਬ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਉਹ 3 ਸਟੇਟਸ 'ਚੋਂ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਜੀ ਅਤੇ ਇਹੀ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਦਰਿਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲੋੜ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਲੈਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਇਹ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹੀ ਹਿਮਾਚਲ 'ਚ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਾਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਾਸ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹਾਂਜੀ
पंजाब नूं सब तो ज़्यादा लोड़ है क्योंकि इत्थे एग्रीकल्चर बड़ी इंटेंसिव ही है। फिर जदों दे असीं इह चावल लाउणे शुरू करते उदों बहुत ज़्यादा पानी की लोड़ है, फिर सारी जमीन चंगी है ते ओह जिहड़ी घाट असीं पूरे करदे हां ट्यूबवैल चला के। तो 1955 क्या 1950 दे नेड़े इन्होंने शुरू करता सी कि राजस्थान कनाल बनाउणी, तो उदों दा ना 50% पंजाब का पानी राजस्थान में जा रहा, वो पूरी हो गई सी 52-53 55 तो डिसीजन लैके इन्होंने, हाँ जी वो राजस्थान में जा रहा। वह मुद्दा घट बनता है क्योंकि मगर राजस्थान का तो बिल्कुल ही हक नहीं पानी पंजाब दे दे जी। और ये कानून देश का है, ये इंटरनेशनल भी यही कानून है, इंटरनेशनल भी यही कानून है। जिहड़े देशों में दूजा कोई तीजा देश नहीं रौला पा सकता, जिहड़े देश तो दरिया वगदा किसी हो अगले देश में जाता है वो दोनों बैठ के फैसला कर सकते हैं, हाँ जी बेच सकते हैं, डैम बना सकते हैं जी। मगर कोई तीजा जिहदे विचों दरिया जाता ही नहीं वो रौला नहीं पा सकता। यही कानून देश के अंदर है और साढ़े संविधान के विच भी लिखा है कि इस दरियावां दे झगड़िया नूं उही उही जिहड़ा स्टेट है रेज कर सकता जिथों दरिया जाता हो। और उस लई एक स्पैशल ट्रिब्यूनल का इन्होंने कानून बनाया 1956 बना लिया से। उस कानून के मुताबिक जिहड़ी स्टेट चो दरिया जाते उही सेंट्रल गवर्नमेंट नूं झगड़िया जां कोई झगड़ा होवे जां तां आपस बैठ के कर लो काम, हाँ जी फैसला कर लो, जे नहीं हुंदा तां फिर उह सेंट्रल गवर्नमेंट नूं दरखास्त दे सकदे, उहनां नूं एक ट्रिब्यूनल बनाउणा पैंदा, उह फिर सारी गल्लां देख के पानी डिवाइड करदे। मगर पंजाब इदां ही होया, जिन्ने भी देश के दरिया हैगा चाहे तुंग भद्रा चाहे नर्मदा चाहे कृष्णा गोदावरी सब दे फैसले इस तरीके नाल होया। सिर्फ पंजाब दे विच थोड़ा अलग फैसला इसलिए हो गया, मेरे हिसाब नाल तां धोखा ही होया क्योंकि जदों पंजाब टुटिया तीन हिस्से वंडिया हरियाणे विचों कोई ऐसा दरिया नहीं सी पंजाब दा जिहड़ा हरियाणे जांदा होवे, ते हरियाणे दे विच जिहड़ा दरिया जांदा जमुना वह पंजाब विच नहीं आउंदा। तो ये सीधी जी गल सी कानून के मुताबिक ना हरियाणा साढ़े दरियावां ते कोई मंग कर सकता तो ना ही असी उहदे हरियाणे दे दरियावां ते कुछ डिमांड कर सकते हैं। तो राजस्थान तो गल ही नहीं, उन्होंने तो कोई हक ही नहीं, आज़ादी तो पहले पैसे लेंदे हुंदे हुंदे सी, अंग्रेज़ों का राज से इत्थे ते अंग्रेज़ों नूं पैसे दिंदे सी, जिहड़े छोटी छोटी रियासतां पानी मंगदियां सी जी। सो ये मुद्दा क्योंकि कानून के मुताबिक सुलझिया नहीं गया और 76 तो यह तो गलत फैसला करी जाते हैं, और इस ये वड्डा मुद्दा साड़ी इकनोमिक्स का भी, साड़ी प्रोस्पैरिटी ले भी, खुशहाली ले भी जी, तो वैसे भी खेतीबाड़ी ले भी जी। ये पिछे की लगता कि कंडे किसने बीजे है, जिहड़े हुण SYL आप मुद्दे की गल कर लिए पिछे की लगता कि राजनीतिक लोग ने। SYL तो बहुत छोटा मुद्दा है क्योंकि 100% जो पानी है वो 50% तो ज़्यादातर राजस्थान जा रहा है जी, जो 44% जा रहा है जम्मू कश्मीर नूं जी, जो 45% बचा 23% पंजाब का 22% हरियाणा नूं देता जी, तो हरियाणा नूं 22% विच 18% तो जा ही रहा है, थोड़ा जिहा होर पानी जो SYL का वह झगड़ा है, वह झगड़ा नहीं है, वह तो बिल्कुल ही झगड़ा तो है कि जो 50% राजस्थान जा रहा है वह किड्डा वड्डा, उहनूं तो कोई रोकदा नहीं, वह तो कोई गल ही नहीं करता। हरियाणे का तो फिर तुसीं पंजाब भी दोबारा मिला सकते हो जी, वो झगड़ा खत्म हो सकता है, मगर हरियाणे का भी कानून के मुताबिक कोई हक नहीं है। वैसे बैठ के खरीद लो जो मर्जी कर लो, असीं भी कोला बिहार तो लैंदे हैं, पैसे दे के लैंदे हैं, हर चीज़ बाहरों आती है पंजाब में, उस तरह जो पानी है बाहरले स्टेटां नूं लोड़ है पीने लिए जा लोड़ है खरीद सकते हैं, बैठ के भी कर सकते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट उन्होंने पैसे भी दे पहला सर खरीदते सी, वैसे भी कानून के मुताबिक खरीदना ही पैंदा है, जे थोड़े दरिया जिहड़ा थोड़े स्टेट तो जा ही नहीं रहा है जी, वो तो तुसीं हक किदा जमा रहे हो। इन्होंने वो कानून बना लिया कि जी क्योंकि ये किते वक्त पंजाब का हिस्सा से इस करके तो हक है, बट ये कानून किसी होर स्टेट विच लागू नहीं किया क्योंकि बाकी स्टेटा टुटियां दरिया उन्होंने जाते झगड़ा कितने पिया नहीं। इतने चलाकी की 1966 में सानू पता नहीं लगा, साडे लीडरां नूं पता नहीं लगा, जां असीं प्रोटेस्टिंग की, हालांकि 76 तक यह साफ हो गया से कि साडे नाल हेराफेरी हो गई है। उदों लीडर कांग्रेस सरकार सी, उस वेले तो जी 66 विच तां मेरा ख्याल तां अकालिया ने एजिटेशन करके पहली बार इन्हां दे 67 विच सरकारां बनियां सी, कांग्रेस हारी सी जी, ते उस तो बाद थोड़ी देर सेंटर दे विच मैं गल करदा, सेंटर विच तां थ्रू आउट कांग्रेस ही रही, ज़्यादा ज़्यादा जिहड़ियां झगड़ा सारे झगड़े जिहड़े कह लो आपां कहिंदे सारे जिहड़े हेराफेरियां कीतियां वह कांग्रेस सरकार ने कीतियां जिहड़ा केंद्र दे विच। इह सरकार हुण इहनूं रिजोल्व कर सकदी है जे असीं चंगे तरीके नाल अपनी मंग रखीए, मगर झगड़ा तो यही है कि पंजाब और जिहड़ा सेंट्रल जिहड़ी सरकार आउंदी है पहले झगड़ा शुरू हो जाता, असीं शांति नाल कोई कोई चीज़ मामला पेश नहीं कर सके तो वह हमेशा भावनक हो जाता है। वो और जिस तरह हुण किसानां दा कानूनां दा मसला सी,
किसानों के कानून का मसला जे पंजाब कला लड़ता तो इन्होंने कह देना सी जी ये तो खालिस्तानी है, ये एक्सट्रीमिस्ट है। हाँ जी, ये क्योंकि मुद्दा सारे देश ने बन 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 के लड़िया गया। हाँ जी, तो फिर कितने जित सके। हालांकि किनिया कोशिशा की केंद्रीय सरकार ने इनू नवा रंग देने की कोशिश की, अलग अलग बंद ने किसी बंद का कतल करवाया, किसी निहंग भेजता, हजार तरह के उन्होंने तरीके वरते कि कोई भी जी लेजिटिमेट स्ट्रगल है उन्होंने कोई दूसरा रंग दे दो ताकि बाकी मुल्क के नाल जुड़ ना सक। हम पंजाब का जोड़ा ओरिजिनल मुद्दा से वह भी यही सी, ज़्यादा आनंदपुर साहब रेजोल्यूशन यही कि ज़्यादा स्टेट्स को हक दो जी, मगर जे तो असं लड़ते बाकी स्टेटा के हक लिए रल के तो जित भी सकते से। जो असी पंजाब का मुद्दा छोटा करता उन्होंने बड़ा आसानी हो गई कहने लगी कि पंजाब तो अपने आप को अलग करना चाहते हैं, फिर सारा देश उन्होंने इकट्ठा कर लिया। तो इस करके असी जो अपना केस से ज़्यादा पावर टू स्टेट्स असी अपने लिए थोड़ी चाहते से, ऐसा चाहते से कि जिदा US कॉन्स्टिट्यूशन है हाँ जी हर स्टेट में ज़्यादा हक मिले। हाँ जी, क्योंकि डिवेलपमेंट ताई होंगी जी स्टेट्स या पेंडू वालों ज़्यादा हक हो, ज़्यादा पावर होनी। दूरों तुसी चंगी तरह गवर्न नहीं कर सकते, कोई भी कंट्री चंगी तरह डिवेलप नहीं होया जे सेंट्रलाइज सरकार होवे, वड्डे मुल्क भी तो कभी भी नहीं चलता। की लगता कि सर आने वाले समय के पानी के जिहड़े अधिकार ने पंजाब के पक्ष में आउणगे? जे तुसी देखो अधिकार तुसी भुल तो सकते नहीं, जे थोड़े घर तक कोई कब्जा भी कर लवे तुसी कुछ तो कुछ करोगे, कभी कानून की लड़ाई लड़ोगे, कभी प्रोटेस्ट करोगे, जो जो भी थानू हक मिलते तुसी कोशिश करोगे जी। तो हाले तक तो असी अपनी साड़ी जिहड़ी भी सरकार आती है वो पानी के हक में चंगी तरह पेश नहीं कर पाती, ना कोर्ट अगे चंगी तरह कर पाई। हुण जिहड़ा रेजोल्यूशन आम आदमी पार्टी ने पास किया कोर मुद्दे की गल नहीं है, वो मुद्दे की बिल्कुल गल नहीं है। हाँ जी, वही तो असी कि दो मैंबर है जो भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड जो भाखड़ा नगर में चलाता है। हाँ जी, वो भी साढ़े मैंबर पहले आते थे, हुण इन्होंने कहता कि सेंट्रल गवर्नमेंट मैंबर देगी, वो तो कोई मुद्दा ही नहीं है। मुद्दा तो है कि थोड़ा पानी कितने जा रहा है, थोड़े पानी का थोड़ा कानूनी हक है कि नहीं, जे हक है तो फिर तुम कि वढ़ना अपनी मर्जी ना या बेचना। ये मुद्दे तो हाले तक भी जो साड़ी असैम्बली इनू लिख के भी पेश नहीं कर सकती, तो फिर तुम कि कह सकते थानू हक मिलेंगे। जे तुम हम लंगोवाल कोर्ट में क्लीयरली सारा कुछ कहता कि जी राजस्थान का भी हक है, असं हरियाणा भी नहीं कुछ करा, फिर भी सानू थोड़ा होर पानी दे दो, ये थोड़ी साड़ी मंग है। साड़ी तो मंग है कि साड़ा पानी है बिल्कुल मर्जी ना देवे, ये मंग जब तक तुम मंगते ही नहीं, कोई पोलीटिकल पार्टी मंगती ही नहीं जी, तो फिर तुम किए लोगों इकट्ठे करोगे, किमें केस करोगे, किसी तो किमें बाकी देश में समझाओगे। हाँ जी, तो मेरे हिसाब से तो साड़ी हर सरकार ने पानी के मुद्दे पर ठीक तरह केस कभी प्रजेंट ही नहीं किया। की लगता कि सर तुम किस तरह वेखते हो कि जो 1966 की गल की उदो भी पंजाब वधीकी हुई, होने वाली सरकार भी तुम्हें लगता वधीकी कर रही ने, हरियाणा का पक्ष ज्यादा पूर्ति लगते तुम्हें की लगता? नहीं, हरियाणा की गल नहीं हैगी, पंजाबी सूबे साडा ही सी, असी मांग की सी पंजाबी सूबे की कि भाषा के हिसाब से सूबा बनाओ। हाँ, और सानू ये थोड़ी पता सी कि भाषा दे तौर पर तुसी इन्ना छोटा कह लोगे, हुण उन्ना च पंजाबी बोली जाती है, बहुत हिस्से हरियाणा च पंजाबी बोली जाती है। हाँ जी, हिमाचल देश के बड़े उन्होंने सब उन्होंने ये कह के कि तुसी अपनी भाषा हिंदी लिखाओ तो पंजाब ने छोटा करता। हाँ जी, साडा इनफैक्ट कभी भी डिमांड नहीं सी कि तुसी ओहो जिहा सूबा बनाओ जिथे सिर्फ सिख ही रहन जी। सारे देश की जी वंड हुई है भाषा से हुई सी, ना कि धर्म के बेस से वंड हुई, तो जोड़ा वो मगर सारा जरा सारी प्रोटेस्ट वो सिखा की प्रोटेस्ट बन गई। असी तो पंजाबी दी बेस से चाहते सी पंजाब, वो बन गया सिखा का पंजाब। हाँ जी, इस तरह जो पानी मंगते हैं राज एंड स्टेट्स का सब दे हक है। हाँ जी, उन्हू अगेन सिखा का हक मान जाता है। हाँ जी, जिस तरह असी आनंदपुर साहब रेजोल्यूशन की गल करते हैं वो सारे स्टेट्स के ज़्यादा फैडरल स्ट्रक्चर की गल है, वो फैडरल स्ट्रक्चर की गल करने बजाय कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन की गल करने बजाय वो हो जाता कि तुसी अलग देश मंगते हैं। तो इस करके मगर ये सारी पॉलिटिक्स जो मैच्योर पॉलिटिक्स है, हर गल पर प्रोटेस्ट भी नहीं हो सकता। हाँ जी, जे कानून जे कोर्ट है तो कोर्ट सिस्टम इस्तेमाल करो, जे प्रेस है तो प्रेस में इस्तेमाल करो, अपना केस तो प्रॉपरली प्रजेंट करो, जी चीज़ थोड़े हाथ में वो तो आप करिए। आप कभी भी हम चंडीगढ़ का मुद्दा कोई मुद्दा है ही नहीं, कैपिटल ऑफ पंजाब बनया सी, कानून भी बनया सी, सब नूं पता सी कैपिटल बनया पंजाब ले, ते पंजाब च किवें जा सकदा सी किसे, जदों बाकी इन्होंने बाकी प्रांत बनाए कभी भी उन्होंने उहदा जिहड़ा जिस प्रांत विचों शहर आउंदा सी उहनूं यूटी नहीं बनाया। हाँ जी, पंजाब च बनाता एक झगड़ा खड़ा करन लई, उस वेले पंजाब पंजाबी स्पीकिंग एरिया सी, अज पंजाब हिंदी स्पीकिंग एरिया हो गया। सो इस करके उहना राणा कहिंदा साडा हक बन गया। हाँ जी,
तो इस करके कहते कि साडा असैम्बली हॉल अलग करो, चंडीगढ़ बनाइए। बिल्कुल सर, उन्होंने कहते कि पंचकूला उन्होंने बनाया से अपने कैपिटल ले। जी वैसर एक वैसे भी गल हैगी आ, तुसी आप 1960 की गल की, तो हुण एक कांग्रेस लीडर ने एक चिट्ठी भी लिखी है प्रधानमंत्री नू कि असी जिहड़ी चंडीगढ़ विधानसभा की मंग करदा हरियाणा वो साडे पिंडां नू उजाड़ के बनाया गया है तो असी नहीं देवांगे। ये किस तरीके ना पैरोमीटर होया सी, किस तरीके की वंड हुई सी उस समय, जिहड़ा कि हुण फिर तुसी आपां पहलां गल करदे सी कि उस वेले जिहड़े हैगे ने लोकां ने प्रोटेस्ट नहीं किया, राजनीतिक लीडर ने प्रोटेस्ट नहीं किया, हुण की होगा, हुण भी उही जिहड़ा हैगा माहौल बन रहा। तुसी अज दे जे तुसी देखो, जे तुसी जिस हिसाब नाल वंडना उही बदलदे हो, जे अज दे दिन अज करांगे तां हिंदी स्पीकिंग एरिया। हाँ जी, पर जे तुसी 1960 की गल करो, ये अंबाला तहसील में अंबाला डिस्ट्रिक्ट आता सी, उदो पिंडा देख लो, उदो सेंसस पुराना डाटा अवेलेबल है, उदो ये पंजाबी स्पीकिंग एरिया से। मगर सवाल है कि जी चीज़ पंजाब लिए बनी, जी पंजाब की टैरिटरी से आ रही थी, जो हरियाणा की टैरिटरी भी नहीं सी, वो हो अज कि डिमांड बनाती, क्योंकि तुम इन्ने साल उन्होंने यूटी बनाई रख्या। हाँ जी, यूटी बनाने का यह नुकसान जरूर होया कि थोड़ा क्लेम घट गया, और एक उन्होंने अलग मुद्दा बनाता। देखो असली मुद्दा पानी का से उदों भी उन्होंने चंडीगढ़ का मुद्दा एक अलग क्रिएट किया ताकि थोड़ा ध्यान चंडीगढ़ वाल चल जाए। चंडीगढ़ का मुद्दा तो मुद्दा ही नहीं, वो तो सबने पता से, मैं उन्होंने एक चंडीगढ़ में यूट्यूब बना के एक मुद्दा खड़ा किया ताकि पानी का मुद्दा पिछे हट जाए। फिर जो एमरजेंसी लगी पानी के उदो सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई अख्तियार नहीं है वंड करता पानिया का, वो तो ट्रिब्यूनल करता होंगे, बट उन्होंने आप ही मिसिज गांधी ने करती। उस वेले भी पंजाबी ज श्रोमणी अकाली दल प्रोटेस्ट कर रहा है जी लोकतंत्रिक राइट्स से, डेमोक्रेटिक राइट्स ले जी, उदो 19 महीने श्रोमणी अकाली दल ने प्रोटेस्ट की जिते भेजते रहे जी। उस गुस्से आके उन्हें पानी का मुद्दा थोड़े खिलाफ करता। हाँ जी, उदो फिर दरबार सिंह चीफ मिनिस्टर ने 81 दे विच उसते साइन करते जी एग्रीमेंट ते जी, मिसिज गांधी ने जबरदस्ती उत्ते कराए। अदरवाइज उन्होंने भी पता सी कानून के मुताबिक केस बड़ा वीक है, बाकी देश का पंजाब का केस स्ट्रोंग है। उन्होंने जिहड़ा सी दावा किया सी वो वापस दिलाया, इको गल ठीक की सी कि प्रकाश सिंह बादल वेले दावा दायर होया सी 78-9 दे विच जी, उदो उन्होंने एक काम ठीक किया सी, बट नाल दी नाल जो सरकार बदली मिसिज गांधी द्वारा पारित होया दावा भी वापस किया गया, एक एग्रीमेंट की गल, उन्हां थोड़ा हक खत्म हो गया। नवा हक कहड़ा खत्म होया, वो लंगोवाल अकॉर्ड विच खत्म होया, क्योंकि उन्होंने तो कहता कि तुसीं पार्लियामेंट का कानून ही बना लो, पंजाब लई अलग ही कानून बना दो, एक अदरवाइज कानून सी कि बाकी ट्रिब्यूनल सिर्फ उन्हां स्टेट्स का ही बन सकता जिन्हां विच दरिया जांदा होए। हाँ जी, इन्होंने लंगोवाल कॉलेज कहता है कोई गल नहीं, राजस्थान में पानी जाएगा, जिन्ना पानी जा रहा वो असं मानते हैं, ट्रिब्यूनल बना दो जो सिर्फ पंजाब हरियाणा के पानी की वंड करने। सो जो हमेशा देश लिए अपना अकॉर्ड करके वो हक भी गवा लिया, फिर पार्लियामेंट ने उदा ही लॉ अमेंड करता। इस तरह सिस्टमैटिकली साढ़े न कह लो असं आप ही अपने हक किस तरीके वंडिया हुआ, जो विधानसभा की भी मैं गल करा जो हाई कोर्ट की गल करा, किस पैरामीटर के आधार पर वंडिया हुआ चंडीगढ़ हरियाणा? हरियाणा तो ज उस वेले तो सिर्फ लैंगुएज के हिसाब ना सी ना, जिहड़ा पंजाबी स्पीकिंग एरिया से 1960 विच सेंसस हुई सी, जनगणना हुई सी जी, उस हिसाब ने लोगों ने अपनी मातृभूमि भाषा लिखाई सी, उस हिसाब ने इन्होंने वंड करती। जिहड़ा हिली एरिया हिमाचली हैगा उत्थे उन्होंने हिमाचल बनाता, उदो यूटी बनाता सी पहला, क्योंकि वह नॉन पंजाबी स्पीकिंग एरिया कहता, उन्होंने हरियाणा भी नॉन पंजाबी स्पीकिंग एरिया से, उस हिसाब ने वंड हो गई सी, उस वेले तो भाषा के हिसाब ने हुई सी। ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਲੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਵੀ ਸੀਗਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਕਿ 60 ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਹਿਸਾਬ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ, 40:40 ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਯੂਟੀ 'ਚ ਕਹਿਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ 60-40 ਹੈ, 60% ਪੰਜਾਬ ਦੇ 60% ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, 40% ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਜ਼ੂਲ ਦਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ 60% ਇੰਪਲੋਏ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਆਉਣਗੇ 40% ਇੰਪਲੋਏ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਲਵਾਂਗੇ। ਮਗਰ ਇਹ ਝਗੜਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਯੂਟੀ ਬਣਾਇਆ, ਇਹ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਪੁੱਛੋ, किस कारण बनाया, किस कानून के थले बनाया, क्यों बनाया, तुहानू की लगता है? कुछ नहीं, झगड़ा पैदा करने लई, कुछ समस्या तुसी हल करना नहीं चाहते, एक झूठी समस्या खड़ी करती, आप हले तक उन्हें जूझ रहे हैं। हाँ, दूसरी फिर समस्या खड़ी करती, समस्या तो ये सिर्फ मेरे हिसाब से पानी दे, उन्होंने तो पता है कि शुरू तो पानी ना हेराफेरी हो रही, कानून सब नूं पता सी, देश का कानून है, सिर्फ पानी के मुद्दे नूं पिछे करन लई एक नवा झगड़ा करता कैपिटल ऑफ पंजाब का, और चंडीगढ़ का झगड़ा शुरू हो गया। हुण उस तीजा झगड़ा तुसीं खा लिया, जो तुसीं गल मंगी हुण ब्लू स्टार का झगड़ा हो गया, फिर उही सारी लड़ाई खालिस्तान के वल मोड़ दी गई, जो मुड़ गई हज़ार तरीके मुड़ती होंगी है लड़ाई जी, उस तो बाद मनुखित घरां दा फिर तुसीं इन्हें इनकाउंटर कर लिया, फिर उस तो बाद हुण ड्रग इशू हो गया, उस तो बाद देखो गैंगस्टर हो गया। सो कई बारी ये हज़ार कारण हो सकते हैं, बट केंद्रीय सरकार का हथ तो
हर मुद्दे दे विच क्योंकि वो हर मुसीबत नू या हर प्रॉब्लम नू सुलझा सकते सी। हले भी केंद्रीय सरकार सुलझा सकता जे चाहे तो आराम नाल सुलझा सकता, कानून की कमी नहीं है, समझ की कमी नहीं है। मगर जे तुसी चाहुंदे कि पंजाब दा बाकी देश नू डरा के असीं इलैक्शन जितनियां जिदा कांग्रेस ने 20 साल राज किया 84 तो बाद कांग्रेस का जिहड़ा सेंट्रल गवर्नमेंट बनी है वो इसलिए बनी है कि उन्होंने पंजाब का प्रॉब्लम हल करती, ब्लू स्टार से अटैक करता, देश टुटन लगा सी, असी बचा लिया। जिस तरह अज बीजेपी लोगों मुसलमानों कह के कि जी मुसलमान तोड़ दिया खतरनाक है, उन्होंने हिसाब न कट्ठे कर रहे हैं, बाकी हिंदुओं कह लो या बाकी पॉपुलेशन करके इलेक्शन जीत रहे हैं। कांग्रेस ने उस तो बाद 20-25 साल इस गल का इलेक्शन जीती है देश के। बिल्कुल, मैं लास्ट सवाल है मेरा, कमेंट लूँगा, जिस तरीके लाइसेंस रद्द कर रहे ने पंजाब दे विच गवर्नमेंट पंजाब दी, तुहानू की लगता तुहाडे अनुसार इस तरीके दे नाल लाइसेंस रद्द करन नाल क्राइम घटेगा? क्राइम नू बढ़ावा मिलेगा, लाइसेंस बंदा तो क्राइम करता ही नहीं, लाइसेंस बंदा तो क्राइम करे झट ही फड़िया जाता है, एक एक बुलेट ट्रेस हो जाती है। लाइसेंस बंदा तो बुलेट्स का भी हिसाब होंदा, गन का भी हिसाब होंदा, क्राइम तो होंदा ही इलीगल लाइसेंस नाल है और इलीगल वैपनस नाल है। क्रिमिनल तो कभी लाइसेंस वैपन लेंदा ही नहीं और इस करके क्राइम का पता नहीं चलता। और जिहड़े जे तुसी जिहड़े बंदे को लाइसेंस रही हो जिन्हों जिहड़े अपने आप डिफेंड कर सकते गैंगस्टर तो अपने वैपन नाल, वो भी अपने आप डिफेंड नहीं कर पाएंगे। ये तो बिल्कुल पुठी पॉलिसी है, ये निहत्थे बंदे बहादुर तो निहत्थे बंदे बहादुर बंदे तुसी निहत्थे कर रहे हो और किन्हां दे सिर पा रहे हो, जिहड़े गुंडे अपना लाइसेंस वैपन की जगह बाहरों लैके आते हैं, वैपन खरीदते हैं, सब जगह वैपन मिल सकते हैं, 5-10 हज़ार भी थानू देसी कट्टा मिल जाता है, रिवॉल्वर मिल जाती है, थोड़े होर पैसे हो तो चंगे वैपन मिल जाते हैं। तो उन्हें सारे को है नजायज़ हथियार, वो तो करेंगे गुंडागर्दी और तुसी उन्होंने रोकना हो, पुलिस थोड़ी आनी नहीं टाइम से, हमेशा अपने आप में डिफेंड आप ही करना पैना, फिर तुसी कृपा ना थोड़ी करोगे। तो इस करके जे तुसी लाइसेंस भी लैन लग पाए तो यदा मतलब तुसी बेसिकली गुंडागर्दी नूं बढ़ावा दे रहे हो, घटा नहीं रहे जी। मेरा एक कमेंट जवाब मंगूंगा, भाई अमृतपाल नूं किस तरह वेखदे? पता नहीं, हले मैं उन्होंने जानिया नहीं, देखा नहीं, पहचानिया नहीं, कोई मुलाकात नहीं हुई जी। तो इस करके हले बहुत प्रीमैच्योर है कोई जजमेंट करना, जो बंदे घट्टो घट्ट मिले तो होता थानू पता लगता है कि कितों आया, किमें आया, किन्ना एक संसीयर है, किन्ने एक गुण है। बहुत बहुत धन्यवाद मैं साहब, सानू समा दे लई तुसी कीमती समय दा, थैंक यू सो मच। ये पंजाब के मनुखी अधिकारां दे राखे अते पंजाब दे सीनियर वकील RS बैंस जिन्होंने पंजाब के अधिकारां बारे गलबात की। तुसी जुड़े रहो लोक राय TV दे नाल, कैमरामैन संदीप नाल परमिंदर सिंह, धन्यवाद।